छोड़ दे मेरा हाथ भिखारी कहीं। तेरे पास है ही क्या? इसके पास बंगला है, गाड़ी है, तेरे पास तो एक खटारा बाइक भी नहीं है। ये क्या काजल, मैं तुमसे बहुत प्यार करता था, लेकिन तुमने मुझे छोड़कर अच्छा नहीं की यार। सच कहते हैं लोग, आज मेरे पास पैसा नहीं है तो काजल मुझे छोड़कर चली गई। मैं काजल से बहुत प्यार करता था, काजल ही मेरी दुनिया थी। ठीक है काजल, तुमने मुझे एक बाइक के लिए छोड़ी है ना, देखना मैं तुम्हारे उस छपरी बॉयफ्रेंड से भी अच्छा बाइक बनाकर तैयार करूंगा। यार कभी भी किसी लड़की पर भरोसा नहीं करना यार, क्योंकि जब भी किसी लड़की पर भरोसा करोगे तो वह लड़की बीच रोड पर छोड़कर चली जाती है। सुना है दोस्ती की आप लोग नाचने वाली लड़कियों को लाखों में लाइक करते हो, लेकिन आज देखते हैं कि कौन अपनी प्यारी माँ के लिए चैनल को सब्सक्राइब और वीडियो को लाइक करके कमेंट में ये वाला इमोजी 2 बार टैप करता है। आखिर में मेरा मेहनत रंग लाया। ये देख काजल मेरे बाइक, अब मैं भी जा रहा ही लड़की पटाने।